Welcome back to the channel. My name is ZAIN'S and you're watching my channel. My channel. I hope you people are good, doing good, and if you're not, I'll pray for you. I hope something gets better. For a few days, I've been listening to some stuff about food, and when it comes to food, I like pizza, burger, wrap, something. When it comes to food, pizza is one of them. हर जगह का पिज़्ज़ा इतना अच्छा नहीं होता, हर जगह का पिज़्ज़ा एक जैसा नहीं होता, फ्लेवर हर जगह के सेम होते हैं। लेकिन मैं अपने दोस्तों से जो एक जगह के बारे में बड़ा सुना, बाबा बेकर्स। किसी को पता है? अच्छा, पता ही होगा, इतनी मशहूर जगह है, शायद ना पता हो। लेकिन उसका मुकाबला है इस्लामाबाद के राहत से। लाहौर में बाबा बेकर्स है और इस्लामाबाद में राहत है। So we're gonna try it and rate it to however we like. So let's get going. So here we are at the Baba Bakers and Sweets. So it's not what I imagined, but still, let's go inside. And wow, it's a pretty decent bakery. There's a lot of variety of stuff. इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन वाह, ठीक है, good, nice. Different types of pastries, cakes, and cream puffs, mousses. But we are here for the pizza, and the funny part is the pizza is listed under the section of salads. What? But we are ordering 4 square pizza. Target acquired. Hello, and I am back from the journey, and आखिरकार जिस चीज़ का इंतजार था वो मैं ले आया, और वो ये है बाबा बेकर्स का पिज़्ज़ा। 30 years of quality and taste. अब वो तो मैं डिसाइड करूँगा। So for the reveal, 3, 2, what the heck? Oh, this looks good. Oh, without further ado. So, Bismillahirrahmanirrahim. Oh my goodness. Butter. This is good. This is divine. Wait a minute, another one. Oh my god. ये तो बड़ी टेंशन वाली बात हो गई है। ये स्मॉल है, लेकिन प्राइस उस लिहाज से भाई है तो ज़रा हैप्टी प्राइस है, मतलब कि हैवी प्राइस है, तो लेकिन ये स्मॉल मीडियम कंसिडर किया जा सकता है। मतलब कि इनका फिर मीडियम कैसा होगा? लार्ज और ऊपर से फैमिली पैक। अच्छा, बहरहाल टेस्ट भाई कमाल है। मैंने पूरी ज़िंदगी में अपनी इससे अच्छा पिज़्ज़ा नहीं खाया। ये स्मॉल, अगर आपको अच्छी खासी भी भूख लगी हो ना, तो ये स्मॉल, इस साइज़ का स्मॉल जो है आपको ओवरलोड कर देगा। मतलब कि मैं अभी सिर्फ 2 नवाले नहीं है, ठीक है, और पता चल रहा है जब मैं कुछ खा रहा हूँ, मतलब कि वो पतली सी लेयर का पिज़्ज़ा बनना है, हैवी लोडेड पिज़्ज़ा है ये। अभी तक मेरे टॉप पे चला गया, ठीक है। मैंने एक पहले वीडियो बनाई थी कि सबसे एक्सपेंसिव चीप वर्सेस एक्सपेंसिव पिज़्ज़े की, उसमें मैंने एक एक्सपेंसिव पिज़्ज़ा रखा था एक ब्रांड को, तो मैंने वो काफ़ी मुझे अच्छा लगा था, लेकिन वो अब डाउनग्रेड हो गया है इसके निस्बत। दिस पिज़्ज़ा is out of this world, brother. You can't compete this with that. अगर मैं भी के लिए try it. बाबा बेकर्स MM आलम रोड पे है, और भी बहुत सारी ब्रांचेस हैं इसकी। just try it. और अगर इससे बेहतर पिज़्ज़े की क्या कहते हैं लोकेशंस का पता है, let me know. I'll try it. But शहर से बाहर नहीं जाना, मेरे पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं है। So this was the end of the video. I hope you enjoyed it, and I'll see you next time. See you.